हेलो दोस्तों, एस के इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों यार मेरे सामने यहाँ पे मिनी सिस्टम आज रिपेयर होने के लिए आया है। तो कस्टमर का ये कहना है कि मैंने जैसे वहाँ सिस्टम से उतारा था ऐसे ही मैं दूसरे स्पीकर पे लगा रहा हूँ तो ये काम नहीं कर रहा। उस स्पीकर पे सही चल रहा है और कोई भी स्पीकर इसके अंदर लगा रहे हैं तो काम नहीं कर रहे हैं। तो ऐसा क्या हुआ होगा इसके अंदर? चलिए मैं आज दोस्तों आपको इसके रिपेयर करके दिखाऊंगा। सबसे मिनी एम्पलीफायर है अभी तक का मेरे यूट्यूब चैनल पे ये। तो चलिए सबसे पहले आपको बताएंगे कि इसके अंदर फॉल्ट क्या है। यहाँ पे जो छोटे वाले वायर देखेंगे 0-12 यानी कि 12 वोल्टेज के हैं और ये जो है ये स्पीकर के हैं। तो पहले हमने ये लिया स्पीकर और स्पीकर में पहले ये वायर ही कनेक्ट कर लेते हैं। ये वायर कनेक्ट कर लिए और यहाँ पे ले ली बैटरी 12 वोल्ट की। तो 12 वोल्ट की बैटरी के यहाँ पे कर लिया हमने निगेटिव कनेक्ट और यहाँ पॉजिटिव कनेक्ट। ये देखो प्रॉब्लम ये है इसके अंदर, यहाँ पे डीसी आ रही है। ये देखो आउटपुट में बहुत ज्यादा डीसी आ रही है। वो कह रहा है कि कस्टमर स्पीकर भी फूंक दे रहा है। ये देखो आप देख सकते हैं स्पीकर ऊपर की साइड आ रहा है। ये देखो मतलब स्पीकर में क्या है कि आउटपुट में डीसी आ रही है साथ साथ में। तो दोस्तों इसके लिए आपको कुछ नहीं करना, आपको एम्पलीफायर खोल के बस ये चेक करना है कि इसके अंदर आईसी कौन सी है। तो मैं एक बार चेक करा देता हूँ आपको। तो मैं इसको यहाँ से खोल लूंगा। मैं अपने फ़ोन में एनसीएस सॉन्ग प्ले करूँगा कोई सा भी कनेक्ट करके से, और अभी आपको दिखाऊंगा क्या करना है आपको। आपको देखना आईसी कौन सी है, या तो इसमें वही होगी क्या बोलते हैं 72 63 या छोटे वाली। इसमें तो आईसी भाई दूसरी है कोई। इसमें जो दोस्तों जो आईसी है यहाँ पे थोड़ा सा सफा कर लेंगे एक बार। इसमें जो आईसी है 7297 आईसी है, ठीक है। इसके अंदर जो आईसी लगी है 7297 टीडीए 7297। अब टीडीए 7297 को दोस्तों अगर आप रेगुलर डायरेक्ट बजाओगे तो हमेशा उसमें डीसी ही देखने को मिलेगी आपको, ठीक है, डीसी देखने को मिलेगी। तो हम एक एनसीएस गाना बजा लेते हैं और इसकी आवाज बढ़ा लेंगे। तो देखो अब आपको करना क्या है, सिंपल सा, इसकी जो आउटपुट है ना, यहाँ पे जो ये आईसी लगी हुई है इसके आउटपुट पे हमेशा डीसी ही आती है हल्की सी। देखो यहाँ डायरेक्ट लगा हुआ है आईसी के पास। आपको करना क्या है, इसके सीरीज में कोई भी एक 50 वोल्ट का कैपेसिटर लेना है ना, सीरीज में 50 वोल्ट का कैपेसिटर। तो यहाँ पे आप देखेंगे, ये देखो तो अब आप यहाँ पे देखेंगे अब इसके अंदर कोई भी डीसी नहीं आ रही है, ठीक है। आपको सिंपली ऐसा करना जरूर है क्योंकि जो आपकी छोटे वाली आईसी होती है ना, देखो अब इसके अंदर कोई भी डीसी नहीं है देखो, लेकिन अगर डायरेक्ट लगाता हूँ देखो स्पीकर ऊपर की तरफ आ रहा है। यहाँ पे बहुत सारी आईसी होती हैं जिसमें आउटपुट में कैपेसिटर लगाना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है, ठीक है। और जिसमें नहीं जरूरी हो तो आप डायरेक्ट चला सकते हैं। बस कहना मतलब ये है जिस समय पे स्पीकर खाली रहे उस समय पे डायरेक्ट डीसी ना आए। जब डायरेक्ट डीसी आए और साउंड भी क्लियर हो तो इस तरह का आप कैपेसिटर लगा करके परमानेंटली से ठीक कर सकते हैं। ये देखो अब कोई दिक्कत नहीं है। ये देखो तो ये छोटी सी वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज हमें कमेंट्स करके जरूर बताना। हमने इस वीडियो में आपको ये समझाने की कोशिश करी है कि जिस आईसी में आउटपुट पे डायरेक्ट डीसी आ रही हो आईसी ठीक होने के बावजूद भी, तो उसमें आपको जो इस तरह कैपेसिटर लगा देना है वो डीसी को रॉक करके अल्टरनेटिव करंट देगा आपके स्पीकर को और आपका स्पीकर परफेक्टली काम करता रहेगा। ये सर्किट इसी से इसका पूरा होता है। ये सर्किट आप सीरीज में लगा सकते हो स्पीकर के वायर के, या अंदर भी लगा सकते हो जब ये परफेक्ट काम करेगा जैसे अब कर रहा है। तो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना और जो चैनल पे नए तो सब्सक्राइब करना। थैंक यू।